إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا واجب الاحترام بزرگوں عزیز نوجوان ساتھیوں اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے ہم یہاں جمع ہوئے ہیں اور میرے حوالے سے میرے بھائی نے جو کچھ کہا ہے یہ ان کے حسن ظن پر مبنی ہے اللہ رب العزت اس بات کا گواہ ہے کہ میرا جو بھی کام ہے جو کچھ میرے سے ہو گیا ہے اس میں میرا کوئی کمال نہیں ہے میں جب یہ کام شروع کیا اس سے پہلے میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ ایسا کام میں کر سکتا ہوں جب میں نے لکھنا شروع نہیں کیا تھا تو میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ میں کبھی لکھ بھی سکتا ہوں لوگ کیسے اتنی بڑی بڑی کتابیں لکھ لیتے ہیں میں تو ایک لائن نہیں لکھ سکتا لیکن پھر پتہ نہیں اللہ رب العزت نے کیسے کام لیا میں بول نہیں سکتا ہوتا تھا تو بولنے میں بہت زیادہ جھجک اور شرم تھی میرے اندر دوران طالب علمی جب مدرسہ میں بزم ادب کہہ لیں اسبوعی اجلاس کہہ لیں اس میں میں بہت شرماتا تھا حاضر نہیں ہوتا تھا کہ مجھے بولنا پڑے گا میں کیسے بول لوں گا لوگوں کے سامنے جمعہ پڑھانا میرے لیے ایک بہت بڑا پہاڑ سر کرنا تھا لیکن پھر کیسے اللہ رب العزت نے میری رہنمائی کر دی کیسے میری جھجک ختم کر دی میں سوچ بھی نہیں سکتا ہوں تو یہ سارا کچھ محض اللہ کے فضل سے اس کی توفیق سے ہوا ہے میں نہ تو اتنا زیادہ کوئی ذہین و فطین ہوں کہ اس ماحول میں یا اس ملک میں یا اس دنیا میں میرے جیسا ہے کوئی نہیں نہ تو میں نے کوئی ایسا علم حاصل کر لیا ہے جو دیگر ہمارے مدارس میں نہیں دیا جاتا سب کچھ کامن ہے بس اللہ رب العزت نے جو توفیق دے دی ہے جو حسن و خوبی ہے وہ اللہ کی طرف سے ہے اور جو کمی کوتاہی ہے وہ میری وجہ سے ہے اللہ رب العزت مجھے واقعی دین حنیف کی خدمت کی توفیق نصیب فرمائے اور واقعی ایسے جو فتنے ہیں دور حاضر میں اللہ رب العزت ان کا کلا کما ہمارے ہاتھ سے کروا دے ہماری وجہ سے اللہ رب العزت لوگوں کو راہ ہدایت پہ گامزن کر دے اللہ رب العزت کے ہاتھ میں ہے ہدایت بھی اللہ رب العزت جسے چاہتا ہے دے دیتا ہے کسی شخص کو ہم بہت زور لگاتے ہیں بہت سمجھاتے ہیں بہت سر کھپاتے ہیں لیکن وہ نہیں مانتا ہے اور کوئی ایسا شخص ہوتا ہے وہ ہمیں فون کر کے بتاتا ہے میں آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں اللہ رب العزت نے مجھے ہدایت دے دی ہے میں تو آپ کو جانتا بھی نہیں تھا میں تو یوٹیوب پہ انجینئر صاحب کو سن رہا تھا تو سائٹ پہ آپ کی ویڈیو بھی آئی تو میں نے کہا کہ دیکھوں تو صحیح کیا ہے تو بس میں سنتا گیا اور سنتا گیا اللہ رب العزت نے مجھے ہدایت دے دی ایک ساتھی تھے انجینئر مقبوضہ کشمیر سے وہ کہتے تھے کہ میں اور میرے ساتھی ایک کمپنی میں کام کرنے والے تقریباً 40 انجینئرس چونکہ کتنا انجینئر صاحب کا تھا تو انجینئرس کو زیادہ اپیل کرتا ہے کہ ہماری بھیڑ کا بندہ ہے ہم سارے ہی صحابہ کرام سے بغض رکھ رہے تھے یہ صحابہ کرام کے دشمن بنے ہوئے تھے کافی سالوں سے پورے دفتر والے پوری کمپنی والے تو ہم نے جب آپ کے لیکچر سنے تو ہم نے ایک ہی دفعہ پورے 40 کے 40 انجینئرز نے
तौबा कर ली और सहाबा किराम की मोहब्बत हमारे दिल में बैठ गई। ये बात उन्होंने मुझे बताई मेरे YouTube चैनल के नीचे, वीडियो के नीचे उन्होंने कमेंट में ये बात कही। उसके कुछ ही महीने बाद उनके भाई ने मेरे साथ रابطہ किया कि मैं उस इंजीनियर साहब का भाई हूँ और मेरे भाई अल्लाह को प्यारे हो गए। उसके नसीब में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हिदायत लिखी थी, वो हिदायत पाकर दुनिया से चले गए। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत जिसे हिदायत देना चाहे और जिसे कुछ काम लेना चाहे, अल्लाह रब्बुल इज्जत हमसे काम लेता रहे। हमारे गुनाह, हमारी कमियाँ, कोताहियाँ वो आड़े ना आए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें महरूम कर दे। बाकी जो दौरे हाजिर में फितने हैं बहुत ज़्यादा हैं। हमारा आज का टॉपिक जो बताया गया है कि इल्हाद का फिक्री और तनकीदी जायज़ा लेना है और असबाब इंतशार को तलाश करना है। इंतशार क्यों है, इल्हाद क्यों है? देखिए, इल्हाद इन्हराफ को कहते हैं, राह रास से हट जाना, एतदाल को छोड़ देना, ये इन्हराफ, इसको इल्हाद कहते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तौहीद में इल्हाद के हवाले से कुरान करीम में फरमाया, इन्नल्लज़ीन युल्हिदून फी अस्माईही सयुज़ज़ून मा कानू यअमलून। जो अल्लाह के अस्माए बारी ताला, अल्लाह के अस्माए हुस्ना के बारे में इल्हाद से काम लेते हैं वो भी अपने किए की जजा पाएंगे। तो इल्हाद इन्हराफ को कहते हैं, वो तौहीद बारी ताला में हो, बल्कि उससे पहले वजूद बारी ताला के हवाले से लोग इल्हाद का शिकार हैं, जिसको आम तौर पर इल्हाद कहा जाता है। इसी बात पर, इसी पर इल्हाद का लफ्ज़ मुंतबिक किया जाता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से जो शख्स बेजार हो जाता है, अल्लाह के वजूद के बारे में, अल्लाह की ज़ात के बारे में फितने का शिकार हो जाता है, तो ऐसे को मुल्हिद कहते हैं, बेदीन कहते हैं। लेकिन इसका बहुत वसी मफहूम हमें शरीयत में मिलता है, कुरान और सुन्नत में, और हमारे असलाफ़ के अकवाल से, कि हर गुमराही जो है, जहाँ आपने किताब व सुन्नत का रास्ता छोड़ा है, जहाँ आपने मुसलमानों का इत्तेफाकी और इजमाई तरीका छोड़ दिया है, आप इल्हाद पर आ गए। वो तौहीद बारी ताला के बारे में हो, वो रिसालत के बारे में हो, वो हदीस के बारे में हो, वो सहाबा किराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन के बारे में हो, उसको इल्हाद ही कहा जाएगा। और एक नुक्ते में अगर बात समेटूँ मैं, कि इंतशार का असबाब इंतशार, इल्हाद इंतशार ही है। इंतशार मुंतशिर हो जाना, यानी एक किताब व सुन्नत है, एक मुसलमानों का इत्तेफाकी और इजमाई तरीका है जो 1400 साल से चला आ रहा है, जिसके बारे में कोई दो राय नहीं, जो मुसलमात दीन में से है, उसको छोड़कर साइड पे हो जाना, ये इंतशार है और इसे ही इल्हाद कहते हैं। इसका सबब क्या है, अगर उसको एक नुक्ते में बयान किया जाए, तो वो है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान करीम में ज़िक्र फरमाया है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत की बात करके, कि जो हिदायत आ जाने के बाद, दलील आ जाने के बाद भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत करता है, नाफरमानी करता है, वयत्तबी गैरा सबीलिल मुमिनीन, और मोमिनों के रास्ते को छोड़कर किसी और रास्ते का पैरो हो जाता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, नुवल्ली ही मा तवल्ला, हम उसकी रस्सी ढीली छोड़ देते हैं, जहाँ वो फिरता है, जहाँ जाता है, हम जाने देते हैं, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त किसी को ज़बरदस्ती हिदायत नहीं देते। जो तालिम होता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे ही हिदायत देता है। ज़बरदस्ती अगर हिदायत मिलनी होती तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनके लिए दुआएं करते रहे, जिनके लिए रोते रहे, वो तो सारे हिदायत पा जाते ना। लेकिन वो चूँकि हिदायत के तालिब नहीं थे, तो उनको हिदायत नहीं मिली। तो जो लोग मुसलमानों के, मोमिनों के राह को छोड़ देते हैं, अल्लाह फरमाता हम उसको जाने देते हैं, ढील दे देते हैं, और उसकी ही जहन्नम, आखिरकार उसका ठिकाना जहन्नम ही है, हम उसको जहन्नम का ईंधन बनाएंगे, जहन्नम में डालेंगे, वसात मसीरा, ये बहुत बुरा ठिकाना है। तो मोमिनों का राह छोड़ देना, मोमिनों का रास्ता छोड़ देना, ये इल्हाद का सबब है। जहाँ किसी ने मोमिनों का रास्ता छोड़ा है, वो मुल्हिद हो गया है, चाहे तौहीद बारी ताला के बारे में, रिसालत के बारे में, हदीस के बारे में, सहाबा किराम के बारे में, किसी हवाले से भी इंसान जब
मोमिनों का राह छोड़ देता है। मोमिनों का राह क्या है? किताबो सुन्नत ही है। मोमिन कभी भी किताबो सुन्नत को छोड़कर कोई मौकफ नहीं अपनाते हैं। ये इजमाई मौकफ की बात हो रही जिस पर सारी उम्मत जमा है। 1400 साल से एक बार सारी उम्मत यही समझती आ रही है कि कुरान करीम की आयत का यही मतलब है। 1400 साल बाद एक दज्जाल उठता है, एक कज्जाब उठता है, वो कहता है कि नहीं, कुरान की आयत का ये मतलब है कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद भी कोई नबी आ सकता है। तो ये मुल्हिद हो गया है, इसने मोमिनों का राह छोड़ दिया है। ये आयात जो कुरान करीम की वो पढ़कर इस्तदलाल करने की कोशिश कर रहा है, वो सहाबे किराम ने भी पढ़ी थी, वो ताबईन इज़ाम ने भी पढ़ी थी, तबे ताबईन ने भी, और मुहद्दिसीन ने, आइम्मा दीन ने भी पढ़ी थी, लेकिन वो सारे के सारे खत्मे नबूवत के कायल थे। आज इजराए नबूवत का कायल अगर कुरान करीम की किसी आयत से इस्तदलाल करना चाहता है तो कुरान करीम की आयत तो सच्ची है लेकिन उसका मौकफ झूठा है। मुसलमात के बारे में कभी भी इंसान दूसरी राय सोच भी नहीं सकता है। अब तो हिद बारी ताला मुसलम है, हर मुसलमान को मालूम है। हमारे असलाफ 1400 साल में तौहीद का एक मफहूम बयान करते रहे। अब अगर तौहीद के मनाफी कोई बात कर रहा है और दलील पेश कर रहा है कि मैं कुरान से पेश करता हूँ, कई मुसलमान हमारे भाई इस तरह की बातें करते, तौहीद के मनाफी कहते जी हम कुरान से बताते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत के अलावा भी कोई माफौकल असबाब मदद कर सकता है। देखो जी फलां आयत में, फलां आयत में, फलां सूरत में ये लिखा है, तो क्या कोई शख्स ये तसव्वुर कर सकता है थोड़ी देर के लिए भी? तो कुरान तो सुने ना, उसकी बात तो सुने, हो सकता है कि उसकी बात ठीक हो सकता है कि शिर्क करना भी जायज़ हो जाता हो। इसी तरह ख़त्म नबूवत के हवाले से कोई बंदा आपको कुरान की आयत पढ़ के सुना रहा है, कुरान की आयात से ही कादियानी दलाइल तराशने की कोशिश करते हैं ना, तो कोई मुसलमान क्या थोड़ी देर के लिए ये कह सकता है कि कुरान पेश कर रहे हैं ना, आखिर सुने तो सही, हो सकता है इनकी बात ठीक हो। जैसे ही वो सोचेगा वो फौरन मुर्तद हो जाएगा, दीन से खारिज हो जाएगा, क्योंकि ये ऐसी चीज़ है जिसके बारे में दूसरी राय है ही नहीं। अगर ऐसा होता, नबूवत कोई जारी होती मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद, किसी भी माना में किसी भी लिहाज से कोई नबी आ सकता होता तो उम्मत को पता होता, सहाबे किराम बताते, ताबईन, तबा ताबईन, आइम्मा दीन लिख जाते, रहनुमाई करते, एक एक कदम पे उन्होंने हमारी रहनुमाई की। आज भी आइम्मा दीन गोया ऐसे कि हमारे साथ हों, हमारा बाजू पकड़ पकड़ कर हमें वो गुमराही से बचाते हैं कि देखो गुमराही है, साइड पे हट जाओ, ये हक का रास्ता नहीं है। उन्होंने अपनी जिंदगियां सरफ की हैं, उन्होंने इतना सरमाया छोड़ दिया उम्मत के लिए, क़यामत तक के लिए अगर उनके उलूम को हम जमा कर लें और अपनी ज़ुबानों में उसको ढाल लें और प्रॉपर तरीके से लोगों तक पहुंचा दें, कोई भी गुमराही पनप नहीं सकती है। एक मिसाल पेश करता हूँ, शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह तआला बहुत बड़े आलिम हैं, बहुत बड़े मुज्तहिद और बहुत बड़े फकीह हैं, और तकरीबन इस्लाम के हर शोबे किया, एक एक जुज़ी पे उन्होंने सैकड़ों सैकड़ों सफहात लिखे, एक एक शुबे का रद्द किया, बातें लोगों की एक एक दलील को तोड़ा है। अगर आप नबूवत की बात करें, रिसालत की बात करें, एक एक शुबे का रद्द किया है। अगर आप नामूस सहाबा की बात करें, एक एक शुबे को तोड़ा है। आज आप हैरान होंगे, रवाफिज के दलायल सुने आप, उनके दलायल सुने कि वो क्या दलायल पेश करते हैं, उसके बाद इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह की किताब पढ़े मिनहाजुस सुन्ना, अल्लाह की कसम एक एक शुबे का जवाब है, एक एक शुबे का रद्द है। ऐसे शुबहात भी जो उस दौर में पेश नहीं किए गए थे, इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह तआला ने अपनी फरासत से एडवांस में ही पेशगी उनका रद्द कर दिया है कि आज इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह की किताब पढ़ लो, गौर से तासुब की पट्टी को हटाकर उर्दू तर्जमा पढ़ लो, इंशाल्लाह आपको कोई बंदा राह रास्ते से हटा नहीं सकता है। ये हमारे असलाफ थे,
कैसे हो सकता है? कुरान की आयात उनकी समझ में नहीं आई। कुरान वो पढ़ते रहे सारी जिंदगी, लेकिन वो समझ नहीं सके। सारी जिंदगी एक हदीस का दर्श लेते रहे, लेकिन उन्हें पता ही नहीं चला कि इससे ये भी इस्तेमाल होता है। आज 1400 साल बाद एक शख्स उठता है और सारी उम्मत को चैलेंज कर देता है, 1400 साल के सारे आइम्मा दीन को रद्द कर देता है कि वो गलत थे, उनको तो बात समझ नहीं आई। मैं तुम्हें बताता हूँ कि हक क्या है। उलमा को बदनाम करते हैं, सारे उलमा सू हैं, ये पेट के पुजारी हैं, ये फिरका परस्त हैं, इनकी बातें ना सुनो, ये बुरे हैं। अच्छा कौन है जी? अच्छा मैं हूँ। ऐसे ही कहते हैं जिन्हें साहब सुनते नहीं आप। ये जितने भी हैं ये सारे फिरका परस्त हैं, आपको कभी हक नहीं बता सकते, यही बात कहते हैं। अच्छा हक कौन बताएगा? वो मैं बताऊंगा। सारे उलमा सारी दुनिया के सारे उलमा वो तो फिरका परस्त है, और फिरका परस्ती की ये रट लगाकर सिर्फ आज के दौर के लोगों को मतमूर नहीं किया है, सातवीं आठवीं सदी के उलमा को भी, आइम्मा दीन को, शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह ताला को फिरका परस्त कहकर बदनाम किया। उससे भी आगे चले जाओ, मुहद्दिसीन आइम्मा दीन इमाम तिर्मिजी रहमतुल्लाह अलैह को, इमाम इब्राहिम नखी ताबी रहमतुल्लाह अलैह को, इमाम मोहम्मद बिन सिरीन ताबी रहमतुल्लाह अलैह को, और फिर सहाबा किराम को, सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाईन को राह रास से हटा हुआ करार दिया, नऊज़ु बिल्लाह सुम्मा नऊज़ु, और पेश अपने आप को किया कि मैं हक बताता हूँ। फलां सहाबी ने हक नहीं बताया, उसने हक का इनकार किया, मैं हक का इकरार करके तुम्हें बता रहा हूँ। सारी उम्मत गुजर गई भाई, किसी को ये बात समझ नहीं, ये कैसे हो सकता है? और उम्मत कौन सी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि खैरुकुम करनी, तुम सब में से मेरा ज़माना यानी सहाबा किराम सबसे बेहतरीन है, सुम्मा अल्लज़ीना यलूनहुम, फिर दूसरे नंबर पर सबसे बेहतरीन ताबईन है, सुम्मा अल्लज़ीना यलूनहुम, फिर तबा ताबईन है। और शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह ताला के शागिर्द रशीद अलामा इब्न कय्यिम रहमतुल्लाह ताला ने बड़ा नुक्ता बयान किया है। वो फरमाते हैं कि ये जो फरमाने रसूल है ना कि सब में से बेहतर सहाबा किराम हैं, आपने कोई तकयीद नहीं की है, कोई कैद नहीं लगाई, कोई तमयीज बयान करके ये नहीं कहा कि इस हवाले से बेहतरीन है, ये तो नहीं फरमाया कि अमल के हवाले से बेहतरीन है, तकवे के हवाले से बेहतरीन, ये फरमाया मुतलक बेहतरीन है, हर हवाले से बेहतरीन है। वो फरमाते हैं कि आज अगर कोई शख्स ये दावा करता है कि सहाबा किराम को तो इस बात की समझ नहीं आई, वो सारे गलती पर थे, मैं सही बात कर रहा हूँ, वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को झुठला रहा है आपके इस फरमान में कि सहाबा बेहतरीन है, जो सारे ही किसी को भी सही पता ही नहीं चला, सारे गलती पर डटे रहे, वो बेहतरीन कैसे हो सकते हैं? वो कहते बेहतर तो फिर वो ज़माना हुआ ना जिस ज़माने में किसी को बात समझ आ गई, उसने गलती पकड़ ली। सहाबा किराम तो सारे के सारे या तो गलत बात कर रहे हैं नऊज़ु बिल्लाह, या खामोश हुए, फिर बेहतरीन ज़माना कैसे हुआ? फिर तो इसका ज़माना बेहतरीन होना चाहिए 1400 साल बाद, जो कह रहा कि बात मुझे समझ आ गई उन्हें नहीं समझ आई, फिर तो ये बेहतरीन है। इसीलिए इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह ताला फरमाते हैं किसी आयत की वो तफसीर जो सलफ सालेहीन ने नहीं की है मर्दूद है, कबूल नहीं की जा सकती, क्योंकि वो अगर हकीकी तफसीर होती सहाबा किराम ना करते, ताबईन ना करते, आइम्मा दीन ना करते। आज एक जाहिल शख्स जिसको ऊपर देख के कुरान भी पढ़ना नहीं आता, और आप तजर्बा कर लें, जितने भी मुनकरीन हदीस हैं, दुश्मनान सहाबा हैं, हमारा चैलेंज है उनमें से कोई भी सही कुरान नहीं पढ़ सकता। तजर्बा कर लें, बड़े बड़े अल्लामे फहाम हैं, बड़े बड़े स्कॉलर्स जिनको लोग समझते हैं कि ये स्कॉलर्स हैं, गांधी साहब का नाम आपने सुना होगा, कितने बड़े स्कॉलर हैं लोगों के लिए, जो हलाक के लिए कितने बड़े स्कॉलर हैं, कुरान नहीं सही पढ़ सकते, कुरान गलत पढ़ते, अव्वल तो कभी अरबी में पढ़ेंगे ही नहीं,
जब पढ़ेंगे गलत पढ़ेंगे। ऑन द रिकॉर्ड है ये इंजीनियर साहब है, कहते हैं जी मैं 2 साल का जो तजवीद पढ़ कुरान सही तरीके से पढ़ने का जो 2 साल में कोर्स कोर्स कुर्रा कराते हैं मैं 1.5 घंटे में करवा देता हूँ। कोर्स करवाया हुआ बकायदा लोगों को कि कुरान सही कैसे पढ़ना है, लेकिन खुद ऊपर देख के भी कुरान नहीं पढ़ सकते, नहीं पढ़ सकते। और हमने तो कहा हुआ है कि अगर इंजीनियर साहब 1 रुकू ऊपर देख कर हमें सुना दे सही बगैर गलती के, क्योंकि 1 रुकू हम बताएंगे रुकू इंजीनियर साहब पढ़ते हैं, 1 रुकू ऊपर देख के कुरान पे उंगली फेर के सतर पे 1 रुकू अगर पढ़ दे ना, मुंह मांगा इनाम हम उन्हें दे दें, हम उन्हें अपना इमाम मान लेंगे। लेकिन अल्लाह की कसम जब तक सहाबा की दुश्मनी मौजूद है ना, कुरान सही नहीं पढ़ सकते। गांधी साहब ये दावा करते हैं कुरान ही बस हमारा दीन, हदीस दीन और शरीयत नहीं है। अहले कुरान कहते ना हमने, हम कहते हैं कि चैलेंज है गांधी साहब 1 रुकू हमें सुना दे, क्योंकि जो उन्होंने अपनी मर्जी से पढ़ा है वो भी गलत पढ़ा है, जो हम बताएंगे उसे कैसे सही पढ़ लेंगे। इसी तरह कोई एक मुनकर हदीस आप उठाए कुरान के नारे मारता है कुरान सही नहीं पढ़ सके, तो जो कुरान ऊपर देख के सही नहीं पढ़ सकता वो आपकी रहनुमाई करेगा। 1400 साल की आयमा दीन को झुटला कर आप उसकी तरफ चल पड़ेंगे, जो 1 आयत का तर्जमा नहीं कर सकता, 1 आयत का तर्जमा, और ये चैलेंज है इंजीनियर साहब 1 आयत का तर्जमा नहीं कर सकते, अरबी जुबान की अबजद से भी नावाकिफ हैं, बिल्कुल जाहिल हैं, अरबी से कोरे हैं, जो बंदा 1 आयत का भी तर्जमा नहीं कर सकता, कितने अफसोस की बात है, कितनी बदकिस्मती है कि लोग उससे तफसीर पढ़ रहे हैं, कि वो कुरान करीम की तफसीर पढ़ा रहा है और हम उसके तफसीर के लेक्चर्स लेते हैं, बताओ इससे बड़ी बदबख्ती क्या होगी। उलमा मौजूद हैं, फुदला मौजूद हैं, अल्लाह से डरने वाले मौजूद हैं, कुरान करीम के मुफस्सर मौजूद हैं, इस दौर में भी मुहद्दिस मौजूद हैं, उनको छोड़कर एक जाहिल के पीछे लगे हुए और समझ रहे हो कि ये स्कॉलर है। ये हम तो इंजीनियर साहब को सुनते हैं, हम तो गांधी साहब को सुनते हैं, हम तो फलां साहब को सुनते हैं, भाई क्यों सुनते हो? कहते जी दलील पेश करते हैं, दलील पेश करते हैं, ये बहुत बड़ा फितना है। देखिए दलील की ही इत्तेबा होती है, कुरान और सुन्नत की ही बात मानी जाएगी ना, लेकिन क्या हर शख्स के से दलील सुनी जाएगी? जो भी शख्स कहे मैं दलील मैं कुरान से एक बार बताता हूँ, सुनोगे आप? सुनोगे तो फिर गुलाम अहमद कादियानी को क्यों नहीं सुनते, कादियानियों को क्यों नहीं सुनते, उनके मिर्ज़ा मसरूर का क्यों नहीं लेक्चर सुनते, वो भी तो कुरान से ही दलीलें पेश करते हैं, वो इजराए नबूवत को वो कुरान से ही साबित करने की कोशिश करते हैं ना, क्यों नहीं सुनते हो आप? कहते जी वो तो गलत है जी, इसका मतलब है कि गलत को नहीं सुनना जाएगा, चाहे वो कुरान की बात कर रहा हो या हदीस की बात कर रहा हो। कैसे सुनते हो आप, क्यों सुनते हो, वजह क्या है? मैं पहले भी अक्सर मैं अर्ज किया करता हूँ जब भी इन फितनों की बात होती है कि ये हमेशा इन लोगों का एक हथियार है, एक वारदात का तरीका कार है, वो क्या है? उलमा से दूर कर दो लोगों को, ये जो ना असबाब इंतशार किया है आज के दौर में खुसूसन, उलमा से दूरी ये गुमराहियों के पनपने का सबसे बड़ा सबब है। जब भी आप उलमा से दूर हो जाएंगे आपके पास कोई ना तो असलहा है ना कोई ढाल है, ये उलमा नेमत हैं, ये आपके लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत का बहुत बड़ा फजल व करम है, ये फितनों के आगे ढाल बने हुए, ये हर फितने का हर गुमराही का तीर अपने सीने पर सहते हैं, अवाम को बचाते हैं, आम लोगों के अकीदे का तहफ्फुज करते हैं, सारी सारी जिंदगी खपा देते हैं। आप लोग क्या देते हो उन उलमा को, क्या दे सकते हो आप, क्या देते हो? 15,000 20,000 ये तो बड़ी बात है ना,
एक इमाम मस्जिद बेचारा कारी साहब जो है दर्स देने वाला जुमा पढ़ाने वाला 10-12 हजार 15 हजार क्या देते हो आप? इतने इतने बड़े जहीन लोग जिन्होंने अपनी जिंदगियों को खपा दिया है अल्लाह के दीन की सरबलंदी के लिए, अगर वो अपना दिमाग कारोबार में लड़ाएं तो करोड़पति हों, अरबपति बन जाएं, कारोबार की दुनिया को तहस नहस करके रख दें, आगे निकल जाएं, लेकिन क्यों नहीं कर रहे वो? इसलिए कि वो कहते हैं कि ये काम ज्यादा अहम है, इसकी जरूरत है, हमें अपने आप को वक्फ करना होगा। वो वक्फ किए हुए उन्हीं को बदनाम किया जाता है। ये मौलवी जो है ना, जो तनख्वाह लेते हैं वो तो कभी हक की बात कर ही नहीं सकते। ये हमेशा से गुलाम अहमद परवेज से लेकर, गुलाम अहमद कादियानी से लेकर जो भी गुमराह आएगा, सबसे पहले उलमा को बदनाम करेगा, उनकी तनख्वाह पे बात करेगा। और भी क्या देते हो आप? कोई खजाने लुटा देते हो उलमा पर? कोई लाखों रुपया तनख्वाह दी हुई है? कोई बड़े बड़े पैकेज दिए हुए आपने? क्या किया है आपने? 15-20 हजार 10 हजार 12 हजार ये देखे आप कहते हो कि वो तनख्वाह लेता है ना, वो कभी भी आपको हक बात नहीं बता सकता। हक बात कौन बताएगा? जिसको कुरान भी नहीं पढ़ना आता, जिसको तर्जमा भी नहीं करना आता, जो खुद मोहताज है कि उलमा के तर्जमे चोरी चोरी पढ़ता है, लोगों को ना पता चले, अपने सामने अरबी किताबें रखी हुई और दावा यह है कि ये पढ़ी नहीं हुई, ये पढ़ी हुई है। हम कहते हैं एक सतर पढ़ के तो सुनाओ जरा, अरबी किताब जो सामने रखी हुई है उसमें से एक सतर जरा पढ़ के तो सुनाओ जो आप कह रहे पढ़ी हुई है। झूठ बोले जा रहे हैं। वो निरी पढ़ी हुई है, जो पढ़ी है वो तर्जमे वाली है जो पीछे रखी हुई, उनसे पढ़कर शैतान की तरफ से जो वही आती है, अल्लाह ने कुरान में बताया भाई इन शयातीन लयूहून इला औलियाइहिम, शयातीन जो है अपने दोस्तों जो गुमराहियों के सरगुना होते हैं ना, उनको इल्का करते हैं, उनके दिल में बात डालते हैं ताकि वो उलमाए हक से मुजादला करें, वो आम लोगों को गुमराह करें, उनके जहन में दलीलें डालते हैं। जिस तरह गुलाम अहमद कादियानी के जहन में दलीलें शैतान डालता था, गांधी साहब के दिमाग में डालता है, इंजीनियर साहब के दिमाग में डालता है। अब देखें ये कैसे हो सकता है, सारी उम्मत को एक बात समझ नहीं आई। वो कहता नहीं, 1400 साल हो गए कुरान की आयत को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस को पढ़ते पढ़ाते हुए, सारी जिंदगियां सरफ करते हुए 1400 साल हो गए, कहते किसी को समझ नहीं आई, लेकिन ये बात हदीस से साबित हो रही है। वो कहते कि हाथ छोड़कर नमाज पढ़ना, क़याम में हाथ छोड़ना नबी पाक की सुन्नत है। अच्छा, नबी पाक की सुन्नत है तो किसको समझ आई? ये जो हदीस अबू दाऊद से आप पेश कर रहे हो, इख्तसारन सही बुखारी में भी है, दीगर किताबों में भी है, इमाम अबू दाऊद रहमतुल्लाह अलैह बाप बांध रहे हाथ बांधने का, वो तो हाथ बांधने के कायल है, साबित भी यही करते हैं। तुम क्या बताना चाहते हो कि मुहद्दिसीन अपनी हदीसों पर अमल नहीं करते थे, या अकल से कोरे थे? ना उसे मिला, उनको समझ नहीं आती थी। और एक ऐसा शख्स 1400 साल बाद 1400 साल में एक मुहद्दिस पेश करे, एक मुहद्दिस जिसने उस हदीस से यह साबित किया हो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाथ छोड़ के क़याम में नमाज पढ़ते, कोई एक मुहद्दिस, कोई एक आलिम, एक का नाम लेना, बताए कौन है? और अगर वो कहता है कि 1400 साल बाद मैं हूँ, तो ये शैतान की चाल है, उसका मौके बरदूद है। क्यों, कैसे हो सकता है? ना सहाबों को बात समझ आई, ना ताबीन को, ना तब ताबीन को, ना इमाम दीन को, ना इमाम अबू दाऊद को, ना इमाम बुखारी को, ना इमाम तिर्मिजी को, ना इमाम मालिक को। सारे कहते हाथ बांध रहे हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पेश कर रहे हैं, और जो हदीस इस बारे में है ही नहीं, जिससे किसी ने हाथ छोड़ना समझा ही नहीं है पूरा 1400 साल में। वो कहते नहीं, मुझे समझ आ गई है, देखो जी लिखा हुआ है, ऐसे ही है जैसे खत्मे नबूवत तो कुरान में साबित है, इजराए नबूवत तो कुरान में कोई दलील नहीं थी। अब 1300-1350 साल बाद या 1400 साल बाद गुलाम अहमद कादियानी दज्जाल उसकी ज़ुर्रियत को ये बात समझ आई कि भाई इन उम्मत इन अल्लाह खिलाफ भी है नज़ीर, इससे तो साबित होता है कि बाद में भी नबी आने। 1400 साल उम्मत इस बात को मानती रही है कुरान करीम की आयात की रोशनी में,
मुतवातिर और सही हदीस की रोशनी में कि ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा हैं और आसमानों पर उठा लिए गए, बर रफाअहुल्लाह इलैह। लोगों ने कोशिश की ईसा अलैहिस्सलाम को शहीद करने, सूली पर लटकाने की, वमा कतलूहु वमा सलबूह, ना कत्ल कर सके ना सूली पर लटका सके, बल छुपी हाला हो उनको अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनकी अकलों को माउफ कर दिया, किसी और शख्स को सूली पर चढ़ा के समझते कि हमने ईसा अलैहिस्सलाम को चढ़ा दिया। अल्लाह फरमाता कत्ल नहीं कर सके, मार नहीं सके, सूली पे नहीं चढ़ा सके, पर रफाअहुल्लाह इलैह, बल्कि अल्लाह ने उन्हें आसमानों पे उठा लिया। सारी उम्मत 1400 साल से यही समझ रही। अब गुलाम अहमद कादियानी दज्जाल ये कहता है कि कद खलत मिन कबलिही रुसुल, अल्लाह ने जो फरमाया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि कद खलत मिन कबलिही रुसुल, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले नबी गुजर चुके हैं, इसका माना है सारे मौत हो चुके हैं, लिहाजा ईसा अलैहि सलाम की मौत हुई। अब बताएं 1400 साल उम्मत कहाँ थी? क्या कुरान नहीं पढ़ते थे? क्या समझते नहीं थे? क्या तफसीर नहीं करते थे? क्या लोगों को समझाते नहीं थे? कोई एक ऐसा आलिम, कोई एक ऐसा मुफस्सिर लाओ जिसने कहा हो कि इससे ये साबित होता है ईसा अलैहि सलाम मौत हो। ये गुमराही है, ये इल्हाद है, ये बेदीनी है। जब इंसान इसमें पड़ जाता है ना, अपनी जो समझ है उसको आइम्मा दीन मुहद्दिसीन इजमाए उम्मत सब की इत्तेफाकी समझ से बाला समझने लगता है, तो असल में ना समझ होता है। वो समझता है कि शायद मेरे अंदर अकल है, लेकिन उसकी अकल ख़त्म हो चुकी होती, वो अकल से फारिग हो चुका होता है। ये बेवकूफ़ी है ना। अब एक पागल होता है ना, पागल वो क्या कहता है, सारी दुनिया तो सही होती है ना, जो पागल है ना वो कहता है ये सारे पागल, वो सबको पागल समझ रहा होता है, अपने आप को सही समझ रहा होता है। कभी पागल अपने आप को पागल नहीं कहेगा, वो इस बात को मानता ही नहीं, वो कहता है मैं ठीक हूँ आप गलत हो, सारी दुनिया गलत है, आप ठीक हो, आप कैसे ठीक हो, वो कहता नहीं बस मैं ठीक हूँ। यही हाल है हर गुमराह का, जब भी गुमराही फैलाने लगता है वो मैं करता है, मेरे इतने फॉलोअर्स हैं, मेरे इतने सब्सक्राइबर्स हैं, मेरे इतने व्यूज हैं, मैं तो उम्मत की ड्राइविंग सीट पे बैठा हूँ। ये अंदाज़ा करें, बताएं किसी आलिम ने, अल्लाह से डरने वाले ने कभी इतनी कोई बड़ी बात की? हालांकि ऐसे उलमा मौजूद हैं जो वाकई उम्मत की ड्राइविंग सीट पे बैठे हुए, उम्मत की रहनुमाई कर रहे हैं, हर दौर में थे, जिन्होंने दीन की तजदीद की है, मुजद्ददुल मिल्लत है, जो अपने ज़माने के मुजद्दद हैं, ऐसे भी हैं। लेकिन कभी किसी ने दावा किया हो कि सारी उम्मत को तो मैं समझा रहा हूँ बाकी सारे गलत हैं? इतने इतने बड़े मुहद्दिसीन मुफस्सिरीन दावा नहीं करते। एक जाहिल शख्स कुरान ऊपर दे के नहीं पढ़ सकता, वो कहता कि सारी उम्मत को मैं लीड कर रहा हूँ, मैं तो उम्मत की ड्राइविंग सीट पर बैठा हूँ, और अगर मैं उम्मत की रहनुमाई ना करूँ तो उम्मत तो चली जाए सारी जहन्नम में, मैंने तो बचा के रखा हुआ। अब बताएं कि ऐसा शख्स क्या उसकी अकल सलामत है? कैसे हो सकता है, कैसे ये बात मानी जा सकती है? इसलिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तौहीद की बात हो, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत की बात हो, ख़त्म नबूवत की बात हो, नामूस सहाबा की बात हो, उम्मत के इजमा को देखो, उम्मत के इत्तेफाक को देखो, 1400 साल के मुसलमानों को, असलाफ को देखो कि आखिर वो भी तो कुरान समझते थे, वो भी तो हदीस समझते थे, क्या उन्होंने ऐसे ही समझा है? जब कोई शख्स आपके पास दलील लेकर आए कि देखे जी मैं आपको बताता हूँ कुरान में ये बात लिखी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आलिमुल गैब थे, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास इल्मे गैब था, दलील क्या पेश वमा हुआ अलल गैब बिदलील, है ना? एक ही सवाल करें, बताएं सहाबा किराम में से किसने ये कहा? ये आयत पढ़ते थे ना सहाबा किराम, हुफाज कुर्रा मुफस्सिरीन अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास जैसे, अब्दुल्लाह इब्ने मसऊद जैसे, इतने बड़े बड़े हबरे उम्मत हैं, उनमें से किसी ने ये कहा कि इस आयत से ये साबित होता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गैब जानते? सैयदा आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह अन्हा वो फरमाती, जो बंदा ये था सही बुखारी की हदीस, जो बंदा ये कहता है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कल की बात जानते थे, झूठा है। क्या है
उसको कहो कुरान की आयत तो बरहक है लेकिन जो तुम बता रहे हो झूठ है। देखो सहाबा ने क्यों नहीं ये समझा, आखिर उनको तो ज़्यादा समझ आनी चाहिए थी। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबे कराम से हर मसाइल के बारे में रिवायात मौजूद हैं, अकायद के हवाले से हो, आमाल के हवाले से हो। क्या वजह है कि इतना अहम मसला है, नबी की शान है ना, कहते आप नबी की गुस्ताखी करते हो, आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये शान नहीं मानते कि आप अहले बैत हो। अगर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये शान होती तो सहाबा किराम को सबसे पहले इस शान को मानते, तस्लीम करते, मुहद्दिसीन किताबें लिखते, मुहद्दिसीन किताबें लिखते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म गैब को साबित करने के लिए। कोई एक हो, कोई एक उम्मत में से सहाबा ताबीन तबा ताबीन और आइमा दीन में से जिसने कोई किताब लिखी हो या जिसने दावा किया हो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कल की बात जानते थे, आलिमुल गैब थे, आलिम मा कान व मा यकून थे, कोई एक तो हो। अगर नहीं है फिर आपने ये बात कैसे समझी, आप कैसे ये दावा कर सकते हैं कि कुरान से ये बात साबित है। एक शख्स ये कहता है कि कुरान से मैं मिलाद साबित करता हूं, कमाल हो गई, सारी उम्मत को पता नहीं चला, खुद इनके बुजुर्गों को पता नहीं चला। वो कहते हैं कि मिलाद मनाने का रवाज कोई कहता है 300 साल बाद पड़ा, कोई कहता है 600 साल बाद पड़ा। वो आपके आइम्मा हैं भी बरेलवी मत में फिक्र से, आपके बुजुर्ग हैं, उन्होंने ना तो कुरान पढ़ा ना उन्होंने हदीस पढ़ी, और आज आपको पता चला कि कुल भी फजलिल्लाह ही भी रहमती ही भी जाली का भल यफ्रहु से मिलाद बनाना साबित हो रहा। कैसे हो अब्दुल्ला इब्ने अब्बास ना बताते कि ईसाई से मिलाद साबित हो रहा है, मनाते ना फिर सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु ना मनाते, क्या मोहब्बत रसूल उनके हाँ कोई नऊज़ बिल्लाह कम थी आपसे, वो तो आपसे बढ़कर इस कार्य खैर में शरीक होते अगर ये कार्य खैर होती। इसी तरह अगर कोई शख्स ऐसी बात करता है कि सारी उम्मत ने की ही नहीं है, आप सुनने से इनकार कर दें, फौरन पूछे आपसे पहले किसका मौकफ था, ये जो आप बता रहे हैं शायद से ये मसला साबित होता है, बताओ असलाफ़े उम्मत में से सहाबा में से किसने कहा ये साबित हो, ताबीन में से तबा ताबीन में से आइम्मा दीन में से, बस यही बात खत्म हो जाए, बस बात खत्म हो जाए। असबाब इंतशार क्या हैं, जब हमने सलफ सालिहीन के फहम को छोड़ दिया, खुद सर हो गए, हमने ये मान लिया, शैतान ने हमारे दिल में ये बात डाल दी कि आप वो समझ सकते हो जो सहाबा नहीं समझ सकते, आप वो समझ सकते हो जो आइम्मा दीन नहीं समझ सकते थे, फिर जो मर्जी करते रहो। ऐसे बदबख्त भी हैं नमाज के इनकारी, कहते नमाज ही कोई नहीं, किस नमाज की बात करते हो भी, ये जो रुकू सजदे वाली नमाज ये तो मुल्ला की नमाज है, कुरान की सलात तो ये नहीं है। हम देख ले, वो भी कहता मैं कुरान को मानता हूँ, और बल्कि वो कहता जी अल्लाह ने हमें हुक्म दिया है, आप कुरान पे गौर करो, आप हमें क्यों मजबूर करते हो फलाह की बात मान लो, फलाह की मौजद किसी की बात नहीं, बात कर रहे उम्मत के सारे इत्तेफाक की, सहाबा ताबीन तबा ताबीन आइम्मा दीन सब की बात जो इत्तेफाकी और इजमाई है, कहता हमें क्यों मजबूर करते हो आप, क्या अल्लाह ने ये नहीं कहा फला ये तदब्बर वाला कुरान, ये मेरे लिए नहीं है, मैं गौर करता हूँ जो बात मुझे समझ आती है मैं उस पर अमल करता हूँ। ये खुद सर हो जाता है ना इंसान, उस वक्त वो गुमराही में पड़ जाता, फिर उसको कोई चीज़ नहीं बचा सकता। एक ही रास्ता है जो कुरान ने दिया है कि सबीलुल मोमिनीन की पैरवी करो, मोमिन जिस बात पर मुत्तफिक हो गए हैं और मुत्तफिक चले आ रहे हैं उसके खिलाफ कभी सोचने का भी कोई गुंजाइश नहीं अल्लाह रब्बुल इज्जत ने रखी, ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रखी, आपने भी यही उम्मत को तालीम दी कि अल्लाह रब्बुल इज्जत मेरी उम्मत के उलमा को कभी गुमराही पर जमा नहीं करे, कभी उम्मत गुमराही पर जमा नहीं होगी। अगर उम्मत जमा है 1400 साल से, आज एक बंदा कह रहा है कि नहीं ये हक है, ये बातल है, असल में जिस पर उम्मत मुत्तफिक रही है वो हक था। अगर अपने आप को बचाना है तो उसका एक ही तरीका है, सबील मोमिनीन को लाजिम करो, सारे फितने खुद ब खुद ख़त्म हो जाए, वरना आप मतलब दलील से आप कहेंगे मैं दलील से रद्द करते ही बोला मारा, लेकिन कब तक और कौन कौन करेगा,
दलील से जो दलायल गुलाम अहमद कादियानी भी देता था, उलमा ने उस वक्त भी किताबें ली, लेकिन आम लोगों के पास क्या है? बहुत बड़ा आसरा है, बहुत बड़ा उनके पास हथियार है, बहुत बड़ी ढाल है। फौरन कहें कि असलाफ उम्मत क्या कहते थे, वो हमें बताओ। कुरान समझना है ना, समझकर ही अमल करना है, हदीस को समझना है और समझकर ही अमल करना है। एक आपकी समझ है जो तो 1400 साल के सारे मुसलमानों से मुख्तलिफ है, और एक उनकी समझ है सहाबा ताबीन तबा ताबीन अइमा दीन। बताओ किस समझ को आप मानोगे? मानना तो कुरान और हदीस को ही है ना, किताबो सुन्नत को ही मानना है, लेकिन किस तरह मानना है, समझना कैसे है? एक बंदा कहता नहीं, मेरी समझ मोतबर है, बाकी सारी उम्मत जाए, मैंने मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। इसका मतलब यह है कि वो खुद सर हो चुका है, असल में उसने अकल को भी इस्तेमाल करना छोड़ दिया है। अकल इस बात का तकाजा करती है ना, सारी दुनिया कैसे गलत हो सकती है, एक बंदा सही है। दावा है, हर गुमराह का दावा है। गांधी साहब को सुन लो, अब गांधी साहब बताए ना कि कोई एक आलिम दुनिया में है जो उनकी मुआफ़त करता है, या जिसको वो कहते ओन करते हो कि ये आलम ठीक है, कोई एक बताए। इंजीनियर साहब हैं दुनिया में, कोई एक आलिम किसी मसल का हो, वो बरेलवी हो, देवबंदी हो, अहले हदीस हो, कोई भी हो, कोई एक आलिम हो मुस्तनद, और वो ओन करे मिर्जा साहब को कि मिर्जा साहब बिल्कुल ठीक है, मैं उनसे मुआफ़त हूँ, कोई एक पेश तो करे नहीं, या किसी एक आलिम को मिर्जा साहब ओन कर ले, वैसे हमें कहेंगे क्योंकि मौलवियों के आपस में बनती नहीं है, सारे एक दूसरे को गुमराह कहते हैं। अच्छा आप बताओ आपके नजदीक कौन हक पर है? कहेगा कोई भी नहीं, सारे गुमराह है, मैं हक पे हूं। उधर तो हालांकि उलमा की जमात होती है ना, मिसाल के तौर पर अहले हदीस उलमा की एक बड़ी जमात है, देवबंदी उलमा की एक बड़ी जमात है, बरेली उलमा की एक बड़ी जमात है। उलमा की जमातें हैं आपस में इख्तलाफ कर रही हैं, इधर एक ही बनता है, उसी लॉजिक से जहां हमें गलत कह रहा है उसी लॉजिक से अपने आप को सही कह रहा होता कि मैं ही ठीक हूं। ये बात आपको इंजीनियर साहब ही बताएंगे, हमेशा अक्सर लेक्चर्स में ये कह रहे होते हैं कि देखो ये नुक्ता मैं ही बता सकता हूं, ये मौलवी आपको नहीं बता सकते। और मैं बात को इख्तिताम की तरफ ले जाऊं, मैं अभी मगरिब के बाद भी यही बात कर रहा हूँ, अक्सर मैं ये बात करता होता हूँ कि उलमा को बदनाम करते हैं, बदनाम इसलिए करते हैं कि उलमा से लोग मुतनफ़र हो जाए, जब उलमा से दूर हो जाएंगे तो फिर उनको शिकार करना बिल्कुल आसान है, जो भी बात कहोगे वो तो मानेंगे, जो हला जो हैं अवाम जो हैं उनको क्या पता कि ये मसला साबित हो रहा कि नहीं, उनके सामने उन्होंने तो कुरान में लिखा, कुरान में लिखा मान लिया। अगर उलमा से रब्ता हो तो पूछेंगे ना कि कुरान में ऐसा लिखा भी है कि कि हदीस में ऐसी बात है भी कि नहीं, जब उलमा उनको बताएंगे तो फौरन वो उससे बाज आ जाएंगे, रुक जाएंगे, बच जाएंगे गुमराही से, फितने से। लेकिन जब वो उलमा से पहले ही दूर हो चुके हैं उसके बाद उनको शिकार करना बिल्कुल आसान है। तो उलमा से पहले दूर किया जाता है, मुतनफ़र किया जाता है, फिजा ऐसी बनाई जाती है कि उलमा से लोग मुतनफ़र हो जाए। आप देख लें गुलाम अहमद परवेज ने भी ये लिखा, ये मौलवी हैं, ये फिरका परस्त हैं, ये सारे ये रोटी के पीछे पड़े हुए हैं, ये पेट पूजा करते हैं, ये आपको हक नहीं बताएंगे, सबसे मुतनफ़र करके कहा फिर मेरे पास आओ मैं बताता हूँ दीन क्या है। अब और किसी को गुलाम अहमद कादियानी का भी यही हर बात, उलमा को बदनाम किया, किताबें लिख लिख कर फुला झूठा है, फुला ये करता है, गुलाम वो करता है, गुलाम वो करता है। उलमा से जो जो लोग दूर होते गए वो उसके शिकंजे में आते गए, अपनी जमात बना ली, अपना काम फैला लिया। और इंजीनियर साहब भी क्या कहते हैं, ये उलमाए क्राइम हैं, उलमाए किराम को क्या कहते हैं, ये उलमाए क्राइम हैं, यानी ये मुजरिम हैं, ये जुर्म करते हैं, ये फिरका परस्त हैं, ये तो पेट पूजा के लिए लोगों को गलत मसले बताते हैं। जब उलमा से लोग मुतनफ़र हो जाते हैं तो फिर मैदान खुल गए, इंजीनियर साहब भी अहले हाकिम थे, ठीक है जी हम तो उनके लेक्चर सुनते हैं, वो बड़ी दलीलें देते हैं जी। जब उलमा के पास अपने जाना ही नहीं है, जब तकाबुल करना ही नहीं है, उधर इंजीनियर साहब कहेंगे कि ये सारे बाती हैं, हम इल्मी किताब भी थी। और जब हम इल्मो किताब उनके सामने पेश करें ना फिर वो आंखें बंद कर लेते हैं।
अरे इतने साल हो गए, इतने 100 हमारे लेक्चर्स हो गए, इतनी वीडियोस हो गई जो इंजीनियर साहब के सामने चली गई, उन तक पहुंच गई, बताया है कि झूठ बोल रहे हो, यहाँ पर यहाँ खयानत कर रहे हो, ये डंडी मार रहे हो, देखो झूठी रिवायत पेश कर रहे हो, लोगों को कहते हो कि झूठी रिवायतें लोग पेश करते हैं, मैं तो सही हदीस से बात करता हूँ, ये कहाँ सही हदीस में है, झूठ बोल रहे हो, झूठी रिवायत पेश कर रहे हो, किससे कहानियां सुनाकर लोगों को गुमराह कर रहे हो, नाम बुखारी का ले रहे हो, दो लफ्ज वहां पढ़ते हो, चार लफ्ज और घुसेड़ते हो, बताओ कहाँ है वो। फिर चुप है, आंखें बंद की हुई है कबूतर की तरह, बस चुप करके बैठे हो, समझते हैं कि मैं इसी तरह बच जाऊं। लोग तो समझदार हैं, अल्हम्दुलिल्लाह समझ रहे हैं, कहते हैं जवाब दो, जवाब नहीं आता, छोड़ जाते हैं। अब लोगों का छोड़ना बर्दाश्त है, लेकिन जवाब देना बर्दाश्त नहीं, वो तो बड़ी मुसीबत है ना। अब उलमा को क्या कहते हैं, ये उलमा क्राइम है। अब जब उलमा तो मुजरिम हुए सारे, तो इसका मतलब मुजरिमों से अब कोई दीन थोड़ा लेगा। अब दीन लेने के लिए फिर वो इंजीनियर साहब के पास जाए। वो कहते हैं ना जी कि सारे चौधरी, सारे गांव के सारे चौधरी मर जाए तो मुसल्ली का पुत्र फिर भी सरदार नहीं बन सकते। समझ गए ना, कि मिसाल है पंजाबी में, पता नहीं किस तरह देते, कि सारा गांव अगर मर जाए ना तो मुसल्ली का पुत्र फिर भी सरदार नहीं बन सकता। उसमें तो काबिलियत नहीं है ना सरदारी की, उसने तो सीखा ही नहीं सरदारी कैसे करनी। अगर सारे उलमा वाकई क्राइम हो जाए, ठीक है, मुजरिम हो जाए, फिर भी इंजीनियर साहब दीन की रहनुमाई नहीं कर सकते। मैंने पहले भी मिसाल दी थी, डॉक्टर बुरे हो गए ना, आज मादा परस्ती का दौर है, डॉक्टर भी हम में से हमारे मुआशरे अपराध हैं, वो भी दौलत के लिए, मराद के लिए बहुत गलत फैसले करते, लोगों के गलत ऑपरेशन कर देते। कितनी दफ़ा आप रोज़मर्रा के मुशाहदात हैं, ऑपरेशन के बगैर भी गुजारा हो सकता है, लेकिन उन्होंने अपनी फीस पर आनी, पैसे ज़्यादा कमाने हैं, अपना अस्पताल चलाना है, तो कहते नहीं नहीं नहीं, ऑपरेशन तो फर्ज हो गया, अब थोड़ी देर भी बर्दाश्त नहीं है, वरना काम खराब हो जाए, फौरन चीर फाड़ करके पैसे ले लेते हैं, है कि नहीं। लोगों की जानों से खेलते हैं, गलत दवाइयाँ देते हैं, ठीक है। ऐसे भी डॉक्टर हैं, ऑपरेशन पेट में दर्द का करना है, गुर्दा निकाल लेते, होता दुनिया में कि नहीं। ऐसे डॉक्टर मुआशरे में सामने भी आए, अखबारात में भी पढ़ा भी आपने, सुना भी है, उनको देखा भी है, और 90% अगर आप कहें ना, 90% से भी ऊपर डॉक्टर जो है बुरे हैं, गलत हैं, अल्लाह से डरने वाले खुदा तरफ तो कम है ना। तो अब क्या करें फिर, डॉक्टर बुरे हो गए हैं तो इलाज फिर किसी और से करवा लो, इलाज के लिए फिर इंजीनियर साहब के पास चले जाए, क्या ख्याल है। डॉक्टर जो गलत फाड़ देते हैं लोगों को, तो इंजीनियर साहब तो बहुत अच्छे हैं, और दो चार वीडियोज उन्होंने देख भी ली हैं कि ऑपरेशन कैसे करते हैं, क्योंकि दो चार किताबें भी, इंग्लिश तो उनको वैसे नहीं आती ना, कुछ ट्रांसलेशन हुई देख लो। और ये बात भी मैं आपको सही बता रहा हूँ, मजाक नहीं है, अल्लाह की कसम मैं हैरान परेशान हो गया, हमारे जो बच्चे नर्सरी में बल्कि प्ले ग्रुप में पढ़ते हैं, मेरी बच्ची पढ़ती थी तो मैंने उससे पूछा कि बेटा ये लफ्ज़ कैसे है, उसको क्या कहते हैं ये जो चीज़ उड़ती है हेलीकॉप्टर की तरह, उसने मुझे सही बताया, इंजीनियर साहब अपनी वीडियो में कह रहे हैं वो जो ये जो होता है ना, ये हेलीकॉप्टर की तरह उड़ने वाला एक वो छोटा सा परिंदा, तो कहते हैं ग्रास शॉपर्स, हालांकि लफ्ज़ क्या है, ग्रास हॉपर्स, ऐसे ही है ना। अब लेकिन ये इंजीनियर है, मैं तो हैरान हूँ, हम तो इंजीनियर नहीं है ना, इंग्लिश हमारी फील्ड भी नहीं रही कभी, थोड़ी बहुत पढ़ी है, लेकिन हमें पता है कि लफ्ज़ ग्रास हॉपर्स है, ग्रास शॉपर तो नहीं। आप अंदाज़ा लगाएं कि इंग्लिश भी नहीं आती है। अच्छा, अगर वो कोई मेडिकल की दो चार किताबों के तर्जमे कहीं से देख ले तो क्या हक हो जाएगा उसे कि वो ऑपरेशन कर सकता ऑपरेशन, डॉक्टर बुरे हैं ना, तो ऑपरेशन कौन करेगा, तो डॉक्टर ही करेगा ना, दिल का बाईपास कौन करेगा, डॉक्टर बुरे हैं लेकिन काम तो वही करेंगे ना, कोई इंजीनियर तो नहीं कर सकता आपके दिल का बाईपास, नहीं करेगा। तो फिर क्यों हो, क्या हो गया आपको, आपकी अकल पे क्यों पर्दा पड़ गया है। उलमा बुरे हो गए हैं तो उनमें से भी कोई अच्छे होंगे ना, सारी दुनिया बुरी होगी,
सौ में से कोई एक भी अच्छा होगा ना, तो दीन की रहनुमाई तो वही करेगा ना। या उलमा बुरे हो गए हैं अक्सर, तो आप उनको छोड़कर दीन की रहनुमाई किसी मोची से ले लें या किसी इंजीनियर से ले लें। इमारतों के नक्शे बनाने वाले इंजीनियर जो हैं, कितने फ्रॉड आ गए दुनिया में, पास कर देते हैं गलत नक्शे, पैसे ले लेते हैं, पुल बनने से पहले ही गिर जाता है, मुकम्मल होने से पहले ही गिर जाता है, या मुकम्मल होने के बाद चलने लगता है तो गिर जाता है, नुकसान हो जाता है, लोगों की जाने चली जाती है। अक्सर करप्ट माफिया है ना, तो फिर क्या नक्शे आपको इंजीनियर के बजाय को डॉक्टर बना दे। ये हमारे जनाब इमाम साहब हैं, बहुत बड़े भले लोग हैं, अल्लाह से डरने वाले हैं, और बहुत दफ़ा इन्होंने इमारतें देखी भी हुई बनती हुई। ये मस्जिद सारी इनके सामने बनी थी, इनको माशाल्लाह बड़ा एक्सपीरियंस हो गया है, लिहाजा नक्शा ये बनाएंगे, पुल का नक्शा ये बनाएंगे कि पुल कैसे बनाना है। भाई अल्लाह के बंदो, पुल का नक्शा कोई इंजीनियर ही बनाएगा, चाहे इंजीनियर बहुत बुरे हो गए, उसका फील्ड है तो वही करेगा ना। आप तलाश करोगे कि कोई अच्छा बंदा हमें मिल जाए, अच्छी रहनुमाई कर दे, वही करेगा। और दीन की रहनुमाई उलमा ही करेंगे, चाहे जितने भी बुरे हो जाएं, आप उसमें से किसी अच्छे को तलाश करोगे या उलमा को छोड़कर जोहला के पास चले जाओगे। इसलिए अपने आप को इन फितनों से बचाएं। ये फितने सुबह शाम दिन रात बढ़े जा रहे हैं, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया था, सही मुस्लिम की हदीस है कि बादरू बिल आमाल फितना कक़ताउल लैलिल मुज़लिम। मेरी उम्मत के लोगों, उन फितनों के आने से पहले पहले जल्दी से नेक आमाल करो। क्या कौन से फितने जो इतने खतरनाक होंगे जिस तरह अंधेरी रात होती, गुप्त अंधेरी रात, अंधेरा है, रोशनी नहीं है, बिजली नहीं है। उस दौर को देखें ना आप, जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं किसी जंगल में, किसी सहरा में, बयाबान में कोई चिराग नहीं, कोई रोशनी नहीं, चांद नहीं, चांदनी की रोशनी नहीं, बादल है, अंधेरा है, एक इंसान को रास्ता कैसे सूझे? टेक्नोलॉजी के दौर नहीं है, उसके पास कोई कंपास नहीं कि देख सके कि मगरिब किधर, मशरिक किधर, मैंने किधर जाऊँ, कुछ भी नहीं है। क्या करेगा वो, उसको कुछ नहीं सूझेगा, मैं इधर चलूँ, इधर चलूँ, इधर चलूँ, इधर चलूँ। फरमाया फितने ऐसे होंगे, इंसान हैरान हो जाएंगे, उन्हें पता ही नहीं चलेगा क्या करें। आए लोग यही कहते हैं, लेकिन वो भी बात कर रहा, वो भी कह रहा, वो कर, हम क्या करें? हाँ, उन्हें कहते हैं दुनिया के बारे में तो आप ये नहीं कहते, हम क्या करें? एक बाजार में कपड़े की हजार दुकानें हैं, अब वहां जाकर कपड़ा खरीदते हो, कभी उधर गली में सर पकड़ के नहीं बैठ गए कि मैंने कपड़े में कौन सी पीएचडी की हुई, मैं कैसे ये करूंगा कपड़ा पहचानो जाकर? मुझे तो वो भी कह रहा, वो भी कह रहा, वो कपड़ा खरीद लेते हैं, चावल खरीदने जाते हैं, दस दुकानों पे जाएंगे, चावलों को हाथ भी मारेंगे, हालांकि कौन सी पीएचडी की चावलों में, कुछ भी नहीं, फिर भी कोशिश करते हैं, मेहनत करते हैं, तलाश करने की कोशिश करते हैं। अगर उससे आधी भी दीन के बारे में कर रहे तो आपको हक समझ आए, लेकिन जब आप एक ऐनक खास लगा लेंगे कि जी इंजीनियर साहब तो बहुत अच्छे हैं, हम तो उनको सुनते हैं, फिर आपको कैसे हक मिले? सबसे बड़े बाबी तो ये लोग बने हुए हैं ना, दूसरे लोग तो फिर बात सुन लेते हैं ना, इंजीनियर साहब की बात भी तो हम सुन लेते हैं, लेकिन इंजीनियर साहब का जो मुकल्लद बना हुआ है वो किसी आलम की बात नहीं सुनेगा, दूर से नहीं, नहीं मैं नहीं सुनता जी, मैं नहीं सुनता जी, हजार दफ़ा उसको दलीलें देते रहे, सुनने के लिए तैयार है, मानना तो दूर की बात है, बस पट्टी बांध ली है कि बस इंजीनियर साहब के अलावा हाँ कोई नहीं बता सकता, ये असल में ये बाबा बना लिए, ये बाबी असल में बने हुए। तो इसलिए अपने आप को संभालें, ये फितनों का दौर, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये जो फितने आएंगे ना, जो इतने घुप अंधेरी रात की तरह होंगे, युस्बिहु हो रजुल मोमिन व युमसी काफिर, ऐसा हो जाएगा सुबह को एक बंदा मोमिन है, शाम तक काफिर हो चुका, या फिर शाम को मोमिन है, रात गुजरने के दौरान ही सुबह तक काफिर हो चुका, ऐसे फितने। और ये हमारा दौर, ये हमारा मुशाहदा है, इस दौर में वो फितने आ चुके हैं, लोग धड़ाधड़ दीन से दूर चले जा रहे हैं, बेजार हो रहे हैं दीन से, लोग तौहीद बारी तआला के बारे में, बल्कि वजूद बारी तआला के बारे में शुकूक व शुबहात का शिकार हो रहे हैं, खुसूसन हमारा पढ़ा लिखा तबका, नौजवान हमारा तबका, कॉलेज यूनिवर्सिटी में जाने वाले जो स्टूडेंट्स हैं,
उनका हाल ये, वहाँ ऐसे प्रोफेसर मौजूद, ऐसे असातिज़ा मौजूद हैं जो खुद इन फितनों का शिकार हो चुके हैं, वही चीज़ें आगे उदेड़ रहे हैं। उलमा से लोग राबता नहीं करते, बल्कि उलमा को तो एक अछूत समझ लिया गया है कि ये कोई अलग ही तबका है, इनसे हमने दूर ही रहना है, उनके साथ बैठना तो हमारे स्टेटस के मुनाफी, उनके साथ बातचीत करना ये तो हमारे वैसे ही नहीं ठीक। वो मस्जिद में बस नमाज पढ़ाने तक है, जब मरेंगे तो जनाजा पढ़ा दे, ज़्यादा से ज़्यादा निकाह पढ़ा देगा बस, इसके अलावा हमारी ज़िंदगी में किसी आलिम का कोई दखल नहीं है। कभी दीनी रहनुमाई हासिल करने की कोशिश की हो और फौरन यूट्यूब पर सर्च करेंगे, वो वहाँ गांधी साहब आएंगे, वो उनको अपने तरीके से शैतान के रास्ते बचना है, या कोई और आ जाएगा, बस जिसको सुन लिया बस सुन लिया। उलमा से दूर हैं, किसी आलिम से मसला डिस्कस नहीं करें। हमारा ये मसला, मैं कारोबार करना चाहता हूँ, मुझे बताएं कि इस कारोबार में कौन कौन सी कबाहतें हो सकती हैं ताकि मैं उनसे बच के कारोबार करूँ। फलां जॉब करना चाहता हूँ, मुझे बताएं कि इस जॉब में कोई ख़राबी तो नहीं है, मेरा रिस्क हराम तो नहीं हो जाए। फलां अकीदे के हवाले से मुझे किसी ने यह बात की है, आप मुझे रहनुमाई करें कि क्या उसकी बात ठीक है, क्या ये अकीदा दुरुस्त है। नहीं, नौजवानों के पास वक्त ही, सारा दिन सोशल मीडिया पर ज़ाया करें, बर्बाद करेंगे, कॉलेज यूनिवर्सिटी को टाइम देने के बाद सारा सारा दिन, सारी सारी रात सोशल मीडिया पे वक्त को बर्बाद करेंगे गुनाह के कामों में, लेकिन किसी आलिम के पास बैठकर आधा घंटा कुरान की तफसीर नहीं समझेंगे, उसे ये नहीं कहेंगे कि हमें एक हदीस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुना दिया करें ताकि हम एक एक करके नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों पर अमल करें, कोई तैयार नहीं होता, इल्ला माशाल्लाह कोई होगा नौजवान हज़ारों में से कोई एक जिसके दिल में ऐसी तलब हो। जब आप ऐसे होंगे तो फिर जाहिर है, जैसे वो मिसाल है, जैसी रूह वैसे फरिश्ते, और है भी ऐसे ना, जैसी रूह वैसे फरिश्ते होते हैं ना, एक रूह है तो अल्लाह रब्बुल इज्जत के फरिश्ते उसके साथ बड़ी इज्जत और इकराम से पेश आते हैं, बाद रूह है उसको निकालने के लिए चित्रौल करते हैं, फिर ऐसे ही गज़बनाक आते हैं। तो जिस तरह के हम होंगे फिर ऐसे ही सलूक होगा, आप जिस ज़हनियत के मालिक हैं आपको स्कॉलर्स भी ऐसे मिलेंगे, फिर वो स्कॉलर्स ऑफ इस्लाम नहीं होंगे, वो स्कॉलर्स ऑफ डॉलर्स होंगे, जहाँ डॉलर देखे, जहाँ शोहरत देखी, जहाँ फ़ायदा देखा उस तरफ लुढ़क गए। अब देख लें गांधी साहब को, सब कुछ हलाल किए जा रहे, जितने हराम चीज़ें थी सब हलाल हो, मौसीकी हलाल हो, सूद हलाल हो गया, वो कहते हैं जी बैंक दे रहा है आप खुशी से ले रहे हैं तो कोई हर्ज नहीं, बिल्कुल हलाल है। सूद तो वो हराम है जिसमें इस्तेहसाल हो रहा हो, जो लेने वाला है वो खुश ना हो, वो कहे मेरे साथ जुल्म हो रहा है तो वही हराम होगा ना, वो तो राजी है, कहता मैं खुशी से ले रहा हूँ लिहाजा जायज़ है, ठीक है। पर्दा ख़त्म, शर्म हया ख़त्म, गैर महरम से मुसाफा करो, कल को मौनका भी हो जाएगा, अभी तो इब्तिदा है ना, आहिस्ता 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 आगे चले जाएंगे। और कादियानियों को मुसलमान समझो, तो हम तो नहीं काफिर कहते किसी को भी, ये देखिए किसी मुसलमान को तो वाकई काफिर नहीं कहते, उम्मत का इजमा हो गया है जो काफिर हैं उनको तो काफिर ही कहना ना, सारी उम्मत कहती काफिर है, वो कहते नहीं मैं तो नहीं काफिर कहूँ, और कहते गुलाम अहमद कादियानी ने कभी दावा नबूवत किया ही नहीं है। ये गांधी साहब का मौकफ है, और अंदाज़ा करें इंजीनियर साहब पहले ये कहते थे कि गुलाम अहमद कादियानी ने दावा नबूवत किया है, ये बात तवातुर से साबित है, कहते उसने दावा नबूवत नहीं किया तो क्या किया है, सारी दुनिया को पता है दावा नबूवत किया है। उसके बाद उन्होंने गांधी साहब के हाथ चूमे, तस्वीरें देखी होंगी आपने, ठीक एक साल बाद दोबारा लेक्चर रिकॉर्ड करवाया, दोबारा सेम वही सवाल हुआ, पहले भी सवाल हुआ, सवाल करने वाला बंदा भी सेम है, अंदाज़ा करें एक ही बंदा एक साल पहले सवाल कर रहा है कि क्या गुलाम अहमद कादियानी ने दावा नबूवत किया है, तो जवाब आता है डेफिनेटली किया है, तवातुर के साथ साबित है कि उसने दावा नबूवत किया है, उसकी किताबों में लिखा है कि उसने दावा नबूवत किया है। एक साल बाद, ठीक एक साल बाद, वही बंदा सवाल करने वाला, वही मजलिस, वही महफल, वही जगह, सवाल भी वही है कि क्या मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी ने दावा नबूवत किया है कहीं, गांधी साहब जो कहते हैं कि उन्होंने दावा नबूवत नहीं किया, क्या उनकी बात ठीक है, तो कहते हैं कि गुलाम अहमद कादियानी ने सराहतन कहीं भी दावा नबूवत,
एक साल फर्क पड़ा है। अब देख ले ये क्या हक परस्त होते हैं ऐसे, जो चीज तवातुर के साथ साबित हो रही है जिसमें कोई शुबा ही नहीं, एक साल बाद वो बिल्कुल मादूम हो जाती है, कहते ऐसा हुआ ही नहीं कभी। ये क्या है? ये शोहरत की लालच है, ये दुनिया को अपनी तरफ राजम करना है। कोई ऐसी चीज, ऐसा शोशा छोड़ो लोग हैं, वाह कमाल, ये नुकता तो कभी सुना ही नहीं हम, ये तरीका तो छोड़ो जी, उनको भी छोड़ो, उनको छोड़ो। मैं आपको बताता हूँ, एक ऐसा हाल देता हूँ सबके लिए काबिल को, ये लोग कहते हैं आशा शिकार उठते हैं माशाल्लाह कैसा स्कॉलर है, ऐसा हाल दिया है सबके लिए काबिल को, वो भी राजी वो भी राजी, सारे खुश हो जाओ और छोड़ो मौलवियों को फिरका परस्ती को, छोड़ो जी। मैं आपको देता हूँ एक ऐसा नुस्खा देता हूँ कि जनाब आप सब कुछ छोड़ के मुसलमान बन जाओ, मुसलमान बन जाओ भी, मुसलमान तो हम पहले ही हैं, ये तो हमारी शनाख्त है कि हम अहले सुन्ना है, अहले बिदत के मुकाबले में, रवाफिज के मुकाबले में हम अहले सुन्ना है, इम्तियाज पैदा करने के लिए मुसलमान होने से कौन इनकार है, सबसे पहले तो हम मुसलमान ही हैं ना। ये ऐसे ही है, बंदा कहता जी आप लाहौरी क्यों हैं, ये तो फिरका परस्ती, कोयटा वाले क्या कहेंगे, कराची वाले क्या कहेंगे आप लाहौरी, तो आप कसूरी क्यों हैं, ये तो फिरका परस्ती है, ये तो जैसे कहते इलाकाई तासुब को हवा दे रहे हैं आप कसूरी होकर, कराची में लोग तो आपको कसूरी, ये क्या बात हुई, हम सब पाकिस्तानी होने चाहिए, क्या होने चाहिए पाकिस्तानी, कितनी बेवकूफ़ी है भाई, जो लाहौर वाला वो लाहौरी होगा ना, पाकिस्तानी तो है, कब उसने इनकार किया कि मैं पाकिस्तानी नहीं हूँ, पाकिस्तानी होने के बाद लाहौरी है, इम्तियाज के लिए लोगों को पता चले उसका इलाका कौन सा, मुसलमान है सारे मुसलमान हैं, कौन इनकार करता है मुसलमान होने से, लेकिन उसके बाद हम बताते हैं कि हमारा मसलक क्या है, हमारा मनहज क्या है, हम किस तरह इस्लाम को सीखते हैं और किससे सीखते हैं, ये हम कहते हैं हम अहले सुन्ना है, जिस तरह सहाबा ताबीन तबा ताबीन और अइमा दीन ने हमें समझाया है दीन कुरान और सुन्नत, हम उस तरह समझते हैं, हम अहले सुन्ना है, हम अहले हदीस हैं इसलिए कि हम कुरान और हदीस पर अमल करने वाले हैं, अहले राय के मुकाबले में जो राय के मुताबिक कुरान और हदीस की नुसूस के बावजूद भी कहते हैं कि हमें ये बात इस तरह समझ आती है लिहाजा यही बात हमने कबूल करनी है, उनके मुकाबले में हम अहले हदीस हैं कि हम कुरान और हदीस की नुसूस पर अमल करते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान पर अमल करते हैं, जब हमारी अकल शरीयत से टकरा रही हो तो हम अपनी अकल को पीछे कर देते हैं, हम अहले हदीस हैं, मुसलमान होने से कौन इनकार है, इसी को कहते हैं ना ये तो फरकाबाजी है, ये फिरकाबंदी है, ये फिरका वारियत है, कौन सी फिरका वारियत है, एक बंदा कहता है मैं अहले सुन्ना में से हूँ, कौन सी फिरका परस्ती है, उसने कौन सा किसी एक हस्ती की तरफ अपने आप को मंसूब कर दिया या किसी एक इलाके की तरफ अपने आप को मंसूब कर लिया है कि मैं उस इलाके वाला हूँ, वो तो कहता है कि मैं कुरान और हदीस को मानने वाला हूँ, मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को मानने वाला हूँ, और सुन्नत का माना इजमाए उम्मत भी होता है, मैं इजमाए उम्मत के मुताबिक किताब और सुन्नत को समझने वाला हूँ, ये अहले सुन्नत वल जमात का मतलब है, मैं अहले हदीस हूँ, मैं कुरान और हदीस पर अमल करने वाला हूँ, ये अहले हदीस का मतलब है, इसमें कौन सी फिरका वाली है, इसलिए अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ करते हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें इस दौर के जितने भी फितने हैं, हमें हमारे नौजवानों को हमारे अजीजों अकारिब को और हमारे दोस्तों को इन फितनों से बचाए, और अल्लाह रब्बुल इज्जत उलमा हक के साथ हमें कुरब रखने और हमें राबता रखने की तौफीक अता फरमाए, ताकि हम इन सब फितनों से अपने आप को महफूज रख सकें। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन व अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خيرا بارك الله في عندك الرحمن. الحمد لله اللہ رب العالمين کے توفیق سے آج کی یہ مجلس اختتام پذیر ہوئی. میں ایک چھوٹی سی درخواست کروں گا تمام حضرین سے جو یہاں موجود ہیں اور جن کے رابطہ نمبر یہاں زبیر بھائی اور یہاں کے انتظامیہ کے لوگ ہیں ان کے پاس نہیں ہیں, ये اس ڈائری کے اندر سب باری باری اپنے صفحے کے اوپر رابطہ نمبر لکھ دیں تاکہ آگے واٹس ایپ کے ذریعے سے اور گروپ کے ذریعے سے جو ساتھیوں کا رابطہ نمبر نہیں ہے ان سے رابطہ کرنے میں آسانی ہو,
तो आइंदा के जो भी प्रोग्राम हो उन तक वो बात पहुंचाने में उनके लिए आसानी हो, तो एक एक करके सारे घर आपके नाम पर चले जाए। जी जी, और साथ ही हल्के बना लें, ये भाई खाने की तैयारी है कर दें, तैयारी खाने की हल्का बना कर भेज जाएँ, साथ ही दो दो चार चार की ये टोली के अंदर, तो इंशाल्लाह ये खाने का इंतजाम अल्लाह रब्बुल आलमीन ने किया है आप लोगों के लिए, तो इसमें ज़रूर शिरकत करें। जज़ाकुमुल्लाह खैरन बारकल्लाहु फ़ीकुम।